क्या आपको पता है आपके फोन के अंदर आप कस्टमाइज कर सकते हैं, आपके रिंगटोन को अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। और इवन ये भी बता दूं, आज के इस वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं अपने नाम का खुद का कस्टमाइज करके रिंगटोन बनाकर सेट कर लगा सकते हैं। यानी कि आपके पास फोन आएगा किसी का भी तो आपका नाम ले लेकर बोलेगी, जिसका भी फोन आएगा कि उसका नाम लेकर बोलेगी भैया इसका फोन आया है। तो किस तरीके से करते हैं कस्टमाइज अपने फोन के रिंगटोन को, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे बिना किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड